فصل لربك وانحر اننا شانئك والابتر تسا قرآن سن کے سبحان اللہ کی ہے دل بڑا خوش ہے تے جنہیں حالی بھی نہیں اکھی دوبارہ سبحان اللہ خلو ہے میں دو مبارک بات پیش کرنا آئی دین انتظامیہ نو جنہاں نے اس محبوب دی محفل سجائی ہے جڑا حسنین دنان ہے سیدہ فاطمہ زہرا دا بابا ہے اور سارے اصحاب دا محبوب ہے عرش والے فرش والے جدے درد جانا قسمت دا میں قسمت دی معراج سمجھ دے برادر محترم جناب حاجی سعید اقبال فریدی صاحب حسن نقابت اور حسن نعت دونوں طرح دے رنگ بکھیر رہے سن یقیناً کافی سارا وقت بیت گیا لیکن شکر حضور دی محفل وچ بیت گیا میں گل آخری کر کے چند اشعار پڑھنا اور پھر مطلب ہے ساڈی میں منزل تک جانا ادن وقت بڑا قیمتی ہوندا ہے ہر بندہ جانتا ہے وقت بڑا قیمتی ہے ہر بندہ یار تو بڑا عجیب آدمی ہے تو وقت کی قدر نہیں کرنا ہے وقت بڑا قیمتی ہے پر یقین کرو اگر کائنات کوئی چیز قیمتی ہے وہ میرے آقا دی دہلیز ہے سرکار دی محبت ہے سورج جاندا ہے تے واپس صبح ہی آندا ہے لیکن مصطفیٰ او نے جڑے ڈوب بھی جاوے تے نو موڑ لئی دین آج سٹیج والے میرے برا تھوڑے جے سوچتے ہیں ہولی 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 انشاءاللہ پر منزل مقصود تے چلے جاواں گے جنہ گلاس اسی انہیں پانی پونا ہے جنہ ظرف اسی انہیں کوئی سمجھے گا میں ایک روائی تو آغاز کرنا پیا تو اس روائی کو پتہ لگ جیسی بھی آپ کنہ کا چلنا ہے پر نہ مڑو میں بھی مہمان ہوں تھوڑا وسلم علیک یا حبیب اللہ ذرا مل کے پڑھی صلی اللہ علیک یا آواز تھوڑی اونچی کرو وسلم علیک یا حبیب اللہ قانون رسول دا وچ کربل قانون رسول دا وچ کربل تحلیل نہیں ہون دتا قانون رسول دا وچ کربل تحلیل نہیں ہون دتا واہ
वाह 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 सखियां ते लाल ने दिल अपना ओ बखी हाय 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 क्या बात सखियां ते लाल दिल अपना बखील ने हो अगला मिसरा बातल दे अजम इरादियां नु तकमील नहीं होवन दिता शब्बीर दीन दे नक्शे तब्दील नहीं होवन दिता शब्बीर ने दीन दे नक्शे तब्दील नहीं होवन दिता कशफत जा जमाल ही हसनत जमीयों के साल ही मुकद्दर वाला बोले सल्लू अलैहि व जश्न है आज रबीउल अव्वल दिन क्योंकि बोला अच्छा चार शुरू हो जैसे होगी चार मेरे ख्याल से चार कर लिए हाँ जी वो भी हजूर दिया सरकार दी इतना खर्चा जो तुसा कीता है इतनी लैटिंग लगवाई लंगर पकाया सारा सिलसिला कीता किन्ने वास्ते कीता है मुस्तफा वास्ते कीता ना तो फिर हुजूर दी गल ते सोहणी होके सुननी चाहिए देखो ना जी टेंट लगे होवन देगा बच्चियां पी होवन ते जना हर शे पक्की पे होवे ते बारात भी आ जावे ते रुखसती होवन चो लेट होवे ते पुछण भी रुखसती क्यों नहीं हो रही है जी मौलवी साहब नहीं आए इहदा मतलब है मौलवी साहब दा होना भी जरूरी है वरना उस तों हर शे बेकार है बैठे उठ रहे हो नबी पाक दी गल होनी चाहिए बाकी हर शे अलग है हदीबी मुस्तफा रहबर भी मुस्तफा हदीबी मुस्तफा रहबर भी मुस्तफा अल्लाह ते जल अल्लाह ते जलवे आदा मजहर भी मुस्तफा हाथी भी मुस्तफा रहबर भी मुस्तफा एक शेर मैं तुम्हें थोड़ा सुनाया है आवाज करना पे थोड़ा जोर देख में तीन शेर आप पढ़ने तीन शेर तो अगे उदो पढ़ोगे जो तुम जाग पाओगे रुखे मुस्तफा ते बोसे नित सादिया पीले क्या बात सखियां नू आप जाके खुद मुस्कुरा के कहंदी खुद मुस्कुरा के कहंदी ए दिल भी मुस्तफा खुदा दा खौफ करो थोड़ा जिहा मुस्तफा दी महफिल च बैठे हो थोड़ा जागो थोड़ा बिलकुल
सन्नाटा नहीं होना चाहिए आ चुके हैं या तो करो ही ना तो जो करो आयो तो ड्यूटी तो करो थोड़ी हाथी मुस्तफा रहबर मैनू पैदा किया मेरी अख खुली ना मैं कुतुब की तरफ एक तारा वेखता सा सत्तर हजार साल चमकता हा सत्तर हजार साल नहीं चमकता मैं बहत्तर हजार बारी वेख चुका अंदाजा तो आपे ला लो मेरी कितनी उम्र है हजूर ने अपनी पेशानी तो थोड़ा जा पर्दा उठाया सरकार माशाल्लाह जाग पे रहे मैं हजूर दी आमद पढ़नी है सुभान अल्लाह नबिया दरमियान बैठे भी सरकार के गुलाम बैठे भी हजूर के गुलाम बैठे जो अल्लाह ने कहा हिसाब रोक दो किताब ठप दो अल्लाह फरिश्ते पूछा या अल्लाह तू हिसाब क्यों रुकवा रहे हैं अल्लाह क्या क्योंकि यार साड़ा कजड़े नू पाया
ਹੁਣ ਵਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿਵੇਂ ਗਈ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਆਓ ਜ਼ਰਾ ਬਿਲਾਲ ਹਬਸ਼ੀ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਰੋਜ਼ ਮਾਰਾ ਪੈਣੀਆਂ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਬਿਲਾਲ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਜ਼ਖਮ ਨੇ ਜਿਸਮ ਜ਼ਖਮੀ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਤਪਦੀ ਰੇਤ ਤੇ ਲਟਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਆਹਦ ਆਹਦ ਦੇ ਨਾਰੇ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਤੁਸੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਥੋੜੀ ਬੋਲੀ ਆਸ਼ਿਕ ਦਾ ਜਜ਼ਬਾ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦਰੀ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਾ ਸੁਣੀ ਸੌਖੀ ਹੈ ਤੇ ਰੇਤ ਤੱਤੀ ਤੇ ਲੇਟ ਕੇ ਕੋੜੇ ਜਲਨੇ ਤੇ ਅੰਗਾਰੇ ਜਲਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਮਹੀਨਾਲ ਮੇਲ ਵਾਲਾ ਸੁਣ ਕੇ ਸਵਾਲ ਸੋਹਣੇ ਨੂੰ ਮਨਾਣ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਬਿਲਾਲ ਖਾਦੀਆਂ ਨੇ ਮਾਰਾ ਫਿਰ ਮਹੀਨਾਲ ਮੇਲ ਵਾਲਾ ਸੁਣ ਕੇ ਸਵਾਲ ਸੋਹਣੇ ਨੂੰ ਮਨਾਣ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਬਿਲਾਲ ਖਾਦੀਆਂ ਨੇ ਮਾਰਾ ਫਿਰ ਚੱਜ ਆਏ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਲਾੜਾ ਅੱਜ ਆਏ ਓ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਲਾੜਾ ਅੱਜ ਆਏ ਕੀ ਬਾਤ ਇਸਦਾ ਮਕਸਦ ਸੁਣਨਾ ਦਾ ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਜਾਨਾਂ 'ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਲਵੋ ਯਾਨੀ ਗੁਨਾਹ ਕਰ ਲਓ ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਦੇ ਦਰ 'ਤੇ ਆ ਜਾਓ ਇਹ ਵੀ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਸੀ ਮੇਰੇ ਦਰ 'ਤੇ ਆ ਜਾਓ ਇਹ ਬਰੀਕੀ ਕੋਈ ਕੋਈ ਸਮਝਣਾ ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੁਨਾਹ ਕਰ ਲਵੋ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਦਰ 'ਤੇ ਆ ਜਾਓ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਐ ਬੰਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਗੁਨਾਹ ਕਰ ਲਓ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਦੇ ਦਰ 'ਤੇ ਆ ਜਾਓ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਦੋਂ ਬਖਸ਼ੇਗਾ ਜੇ ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਫਾਤ ਕਰਨਗੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹਾਕਿਮ ਮਦਨੀ ਨੂੰ ਰੱਬ ਕਿਆ ਸਾਫ਼ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਦਰ ਉਸੀ ਕਰਦੇ ਸਮਾਫ਼ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਦਰ ਉਸੀ ਕਰਦੇ ਸਮਾਫ਼ ਤਾਂਯੋ ਤੇਰੇ ਜਗ ਤਾਂਯੋ ਜਗ ਤੇਰੇ ਹੱਕ ਮਾਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਬੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾ ਪੜੇ ਪੜੇ ਕਿ ਨਵੇਂ ਪਾਲ ਦੀ ਅੰਮੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮਿਲਾ ਦੇ ਕਾਹਦਾ ਮਿਲਾ ਯਕੀਨ ਕਰ ਲਓ ਜਿਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਕਹਿ ਬਗੈਰ ਆ ਚੁੱਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿਣਾ ਬੜੇ ਅਸਲੀ ਫੋਨ ਦੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਚ ਕਰੰਟ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਅੰਮੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਉਹਦੇ ਸ਼ਜਰੇ ਨੂੰ ਸਲੂਟ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕਰੇ ਨਾ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਸਲੂਟ ਹੈ ਮਲਕਾਏ ਦੋ ਜਹਾਨ ਹੈ
त्याग चुकना है मेरे नबी की मां रहमत का साहिबान है मेरे नबी की मां क्या बात है थोड़ी मेरे नबी की मां ये बच्चे जो बैठे हैं सारे बंदे अपनी अपनी मां अम्मी जान के अंदर अम्मी जान गल लेंदे अम्मी जान गल लेंदे तुसी अम्मी जान कहंदे हो अपनी मां नूं कहते हैं अपनी माँ को सब बेटे अम्मी जान कहते हैं अपनी माँ को सब बेटे अम्मी जान अगली गल सोचो के किसकी जान है मेरे नबी की सोचो के किसकी जान है मेरे नबी की माँ मेरे नबी की माँ मेरे नबी की माँ हुण ते मैं भी आ चुकांगा जुल्फों से लेके पांव की नाखूनों तक जुल्फों से लेके पांव के हाय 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 भाई क्या बात है वाह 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 नाखूनों तक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जुल्फों से लेके पांव के जुल्फों से लेके पांव के नाखून की नोक तक हाथ मैं भी उठाऊंगा ईमान ही ईमान جو حضور کو حاکم مانتا ہے حاکم میرا تخلص بھی ہے شاعری میں اب ترتیب دیکھیے ذرا حاکم وہ جس کے حکم پر حاکم بھی جی کہے بڑے بریک سن دے حکمران ہے میرے نبی کی ماں سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں واللہ حکمران ہے میرے نبی کی ماں آمینہ دے گھر نبیاں دا سلطان آیا کل کائنات دی جان آیا کل کائنات دی جان آیا ہاتھ لہرا کے یہ واقعی جان بن گیا ہے تو ہاتھ پانچ سیکنڈ لہرانے کل کائنات دی جان آیا
कायनात दी जान आया आमीना दे घर नबिया दा सुल्तान आया कुल कायनात दी जान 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 आया। एक बार फिर थोड़ी बारी है हजूर की आमद पढ़ रहे हैं। हुरा नूरी तकना कोशिश कर रहे हैं। अच्छा नहीं नहीं ये भी आशिक बैठे इन्हों का चेहरा देखना थोड़ा ही देखना है पीछे आना तो आ जाए पाबंदी नहीं है। अखे सादिया तरके पेड़े रही अर्श ता मेरे वेड़े अखे रही अर्श ता मेरे वेड़े ओ बण मेहमान आया कुल कायनात दी जान आया कुल कायनात दी जान आया सुल्तान आया कुल कायनात दी जान आया कुल कायनात दी जान आया। मुश्तर का शेर है मिलाद ओ सुने जेड़ा दीद हया करदा है दुए दा मिलाद तलक ही नहीं है क्योंकि बेटी दी किस्मत जगान वास्ते तो मुस्तफा आए। क्या बात है बगैर मरे तो एक तो मरण तो बाद बगैर मरे जिंदा बच्ची नु दफना देना ये भी मुआशरे जुल्म है। हजूर तो पहले लोग जानते हैं अपनी बेटी रह देते हैं गड़ा खोड़ते हैं बंद कर देते हैं आखिर किसी दीन तक आखियो सी कदों आएगा दिया वसाण वाले अल्लाह अल्लाह हजूर का आवना कोई आम रहमत तले लाल भी नहीं नहीं है जदों हाकिम दी जान आया कुल कायनात दी जान आया आमीना दे घर नबिया दा सुल्तान आया कुल कायनात दी जान आया कुल कायनात दी जान आया कुल कायनात दी जान आया। सबड़ा कमाल सुने हुण मैं जा रहा हजूर दी क्योंकि आमिना दे घर आया ए पढ़िया हजूर दी अम्मी दी शान पढ़ी तुसा सुनिया मैं पढ़िया लाड़ा नबियां दा लाड़ा अज आया ए तुसा सुनिया समझ आ रही गल तुसी बहुत कुछ सुन गए हो करीब आ रहे हो तेरा तकड़े रहे तेरा मंदल तेरा बहुत करीब होंदी जा रही है। हजूर अम्मा हलीमा दे घर अगे बीबी अमना दे घर सन हुण हजूर अम्मा हलीमा दे घर माशाल्लाह इधर उधर नहीं होना हुण तो तुसीं काबू आवणा हुण तो ज़ौक ते इश्क दा मेराज होणी जदों अम्मा हलीमा दा घर आया ते नबी पाक दी उम्र मुबारक हो गई 2 साल आहा सुभान अल्लाह अम्मा दे घर गए एक साल गुजरिया फिर दूसरा साल गुजरिया तो जो बंदा इस उम्र च आता है बच्चा तो फिर हौली हौली पैर चुकता है
जो पैर चुकता है तो हमेशा मां का हाथ या उंगल फड़न की कोशिश करता है। लेकिन मैं किवें कहां कि मुहम्मद ने उंगल फड़ी? अम्मा तो हजूर की फड़ सकती है, पर हजूर अम्मा की क्यों फड़न? ये बड़ी बड़ी बात है, बच्चे तो नहीं समझे। सुभानअल्लाह, तो बोले ना जो समझ आ रही हो। हुण हजूर टुरे थिपकण वाली उम्र है, हल्का हल्का टुरना। हजूर की उंगली अम्मा हलीमा ने फड़ी हुई है। ते सोने दी उंगली नपी हुई है, मैं ते सोने दी उंगली नपी हुई है, मैं ते सोने दी उंगली नपी हुई है, पाई लाल अपने नू जपी हुई है, मैं ते सोने दी उंगली। रल के कहना है किना किना कलमे दी, कलमे दी निस्बत नाल भी फड़ी हुई, जिन्हां ने कलमे दी निस्बत नाल फड़ी हुई। मैं ते सोने दी उंगली नपी हुई है, मैं ते सोने दी उंगली नपी हुई है, पाई लाल अपने नू जपी हुई है, मैं ते सोने दी उंगली। भाई लाल अपने जफी हुई है, तगड़े रहना। मुकाबला फिर पैन लगा है। अम्मा की गल छिड़ पई है, अम्मा हलीमा कह रही है। अम्मा की कह रही है कि गर्मी बड़ी है, अरब की गर्मी है, कोई मामूली गर्मी नहीं। हजूर बाहर ना निकल जावना, ये अम्मा नू खदशा है। तो अम्मा की कह रही है, हुण अखियां तू दूर न जावी, हुण अखियां तू दूर न जावी, वेड़ों बाहर पैर न पावी, धुप नाल जमीन भी तपी होई है, मैं ते सोने दी उंगली नपी होई है, मैं ते सोने दी उंगली। इन्हां दी शेर आया, अम्मा कह रही है, जदन तू सोने तकिया तैनू सारे नगमे भुल गए मैनू, माला नाम तेरे दी जपी होई है, मैं ते सोने दी उंगली नपी होई है, मैं ते सोने दी उंगली नपी होई है, मैं ते सोने दी। हां किम इश्क दी पौड़ी नित चढ़नी इश्क दी पौड़ी नित चढ़नी, हां किम एदा मुख पढ़नी, बाकी कुल किताब में